अस्सलाम वालेकुम जी। मेरे पास आई है टोयोटा कैमरी। इसमें साउंड आ रहा और इसका जो ये देखें मूविंग कर रहा है, एडजस्टर बेयरिंग किस तरह से हिल रहा है और साउंड कर रहा है। तो ये साउंड इसकी है या किसी और चीज़ की, मुकम्मल हम इसको चेक करेंगे। इसकी जो सारी पुलियाँ हैं उनको चेक करेंगे किसकी साउंड है। तो जी मैंने इसका बेल्ट उतार लिया है और जो मैंने इसकी पुलियाँ हैं वो मैंने चेक की हैं और बिल्कुल ठीक है। अब जनरेटर की जो पुली है वो ज़रा थोड़ी और टाइप की होती है, ये ऑटोमेटिक पुली होती है, तो इसको चेक करना बाकी है। इसको मैं ज़रा अच्छे से चेक करता हूँ। तो ये देखें, ये जो पुली होती है, ये पुली होती है एक साइड पे घूमती है, एक साइड पे नहीं घूमती। इसको ऑटोमेटिक पुली कहते हैं। तो नॉर्मल जो डेनमो होते हैं ओल्ड मॉडल के, वो सब दोनों साइड पे जो है उसकी पुली घूमती है। तो मैंने इसमें अभी स्क्रू ड्राइवर डाल दिया है जो इसके रूटर के अंदर, ताकि अंदर से ये जो मूव ना हो। तो इसकी पुली को मैं राइट साइड पे घुमा रहा हूँ जिधर इंजन घूमता है, तो ये पुली नहीं घूम रही। अब मैं इसको लेफ़्ट साइड पे घुमाऊँगा। तो देखिए मैंने अंदर रूटर के अंदर जो स्क्रू ड्राइवर डाला है और जो पुली है इसकी वो लेफ़्ट साइड पे घूम रही है। तो इसका मीन्स ये है कि हमारी जो पुली है वो बिल्कुल ठीक है। अगर ये पुली दोनों साइड पे फ्री घूमे तब भी ये हमारी जो पुली है वो जनरेटर की वो ख़राब है, और अगर ना घूमे तब भी ख़राब है। अगर दोनों साइड पे ना घूमे तब भी ख़राब है। तो ये देखने में बिल्कुल ठीक लगती है, इसमें लगता नहीं है कोई इशू है, लेकिन ये ऑटोमेटिक होती है। अंदर से जो है ये फ्री हो जाती है सम टाइम, और ये जो जाम होती है तब ये गाड़ी को ना बहुत मसला करती है, गाड़ी भारी हो जाती है। अब मैं इसके रजिस्टर बेयरिंग को चेक करता हूँ। देखें मैंने स्पानर डाल दिया है लेकिन ये काफ़ी लूज़ है, तो इसको काफ़ी टाइटनेस होना चाहिए इसमें, इसको काफ़ी ज़ोर से हिलना चाहिए। तो जी अब यही फॉल्ट है हमारी गाड़ी में, रजिस्टर बेयरिंग का। शुक्रिया, थैंक यू।